बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैंने बनाया है चने गोश्त का सालन। चने गोश्त का सालन कैसे बनेगा आइए मैं आपको बताती हूँ। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब मेरे दोस्त? उम्मीद है बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और मुझे दुआओं में याद रखते होंगे। आज मैं आप दोस्तों के लिए बहुत ही मजेदार चने गोश्त का सालन बना रही हूँ। ये बनाने में बहुत ही आसान है और बहुत ही मजेदार बनता है। चने गोश्त का सालन बनाने के लिए मैंने आधा किलो चने लिए हैं, जिनको मैंने 5 घंटा पहले पानी में भिगो दिया था और ये फूलकर डबल हो गए हैं। 4 अदद दरमियाने साइज के प्याज, चिकन आधा किलो, लहसुन की कलियां 1 प्याली, 5 से 6 अदद सब्ज मिर्च, 2 बड़े साइज के टमाटर, सुरख मिर्च 3 खाने के चम्मच, कुटा हुआ जीरा और धनिया 2 खाने के चम्मच, नमक हस्बे जायका, हल्दी 1 खाने का चम्मच और पानी हस्बे जरूरत। चने गोश्त का सालन कैसे बनेगा आइए मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले हम अपने चूल्हे की तरफ चलते हैं। अपने चूल्हे की तरफ हम आ गए हैं। सबसे पहले यहाँ एक बड़ा सा पतीला लेंगे, जिसमें चने गोश्त का सालन आसानी से बन पाए। और इसमें सबसे पहले प्याज डाल देंगे। इसके बाद इसमें चने डाल देंगे, जिनको मैंने 5 घंटे पहले पानी में भिगो दिया था। सारा पानी इनमें से निकाल दिया है। अब नया पानी डाल देंगे। इसके बाद इसमें जाएंगी लहसुन की कलियां, इसके बाद इसमें जाएगी सुरख मिर्च, हल्दी, नमक हस्बे जायका, टमाटर, सब्ज मिर्च, और इसके बाद इसमें जाएगा पानी। यहाँ मैंने तकरीबन 1.5 लीटर पानी लिया है। इन्हें अच्छी तरह मिक्स कर देना है। और इसके बाद आग जला देंगे। और ऊपर से ढांप देना है ताकि हमारे चने अच्छी तरह गल जाएं। तकरीबन आधा घंटा लगेगा चने गलने को। दस मिनट हो चुके हैं। आइए देखते हैं हमारे चने कहां तक पहुंचे हैं। ये देखें, पानी भी अभी काफी है और चने भी अभी तक नहीं हुए, इसलिए हम फिर से इन्हें ढांप देते हैं और मजीद 20 मिनट के लिए इन्हें गलने के लिए छोड़ देते हैं। बीस मिनट और हो चुके हैं। आइए देखते हैं चने हमारे कहां तक पहुंचे हैं। ये देखिए थोड़ा सा पानी है, पहले देखते हैं चने गले हैं कि नहीं। ये देखिए चने तो बिल्कुल गल चुके हैं।
अब जो थोड़ा सा पानी रहता है ना, ऐसे इसे खुशक कर देते हैं, ऊपर ढकना नहीं देना। ये देखिए तकरीबन पानी अच्छी तरह खुशक हो गया है। शुक्र है लाइट भी आ गई है, सुबह की गई हुई थी। अब हम इसमें 1 बड़ी प्याली घी डाल देंगे। और चिकन जो कि मैंने फ्राई किया हुआ है, चिकन डालकर अच्छी तरह भूनना है। माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त चने गोश्त बनने वाले हैं। आप भी घर में ज़रूर ट्राई करें और मेरे चैनल सुंदर्स के किचन को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं कि चने गोश्त का सालन कैसा लगा आप दोस्तों को। ये बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही मज़ेदार है। तकरीबन 10 से 15 मिनट इसे अच्छी तरह भूनना है ताकि चिकन और चने अच्छी तरह घी छोड़ दें। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत शुक्रिया, और जिन्होंने अभी तक नहीं किया वो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में मुझे ज़रूर बता दिया करें कि मेरी रेसिपी कैसी लगी आप लोगों को, और अपनी फरमाइश ज़रूर बताया करें। 5 मिनट हो चुके हैं, 10 मिनट इन्हें और भूनते हैं। तकरीबन 15 मिनट हो चुके हैं मुझे भूनते हुए। चने गोश्त हमारे तैयार हो चुके हैं। अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा पानी लगा सकते हैं, अगर चाहें तो ऐसे ही खा सकते हैं। हम लोग तो वैसे ऐसे ही खाएंगे, हम ऐसे ही पसंद करते हैं। ये रोटी के साथ बहुत ही मज़ेदार लगेंगे। अब हम इसमें कुटा हुआ जीरा और धनिया डाल देंगे और सब्ज़ धनिया, थोड़ा सा मैं गार्निश के लिए रख देती हूँ। सबसे पहले आग को बंद कर देते हैं और मैं डिश आउट करके आप दोस्तों को दिखाती हूँ कि चने गोश्त हमारे कैसे बने हैं। तो ये रहा हमारा चने गोश्त का सालन। माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त बना है। आप भी घर में ज़रूर ट्राई करें और मेरे चैनल सुंदर्स के किचन को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।